और सारे व्हाइट फिंचेस, और इसका अंदर कुछ गोल्डन फिंचेस भी है। मेरा फिंचेस का जो 250 पेयर का जो ब्रीडिंग सेटअप मैंने बनाया, उसी के लिए ये सब फिंचेस को लेके आया। और ये सारे व्हाइट फिंचेस बिल्कुल एडल्ट हो गया है, रेडी टू ब्रीड है। मतलब ब्रीडिंग सेटअप में छोड़ने के बाद 3-4 दिन के बाद मटकी लगा देंगे और उम्मीद करेंगे बहुत ही जल्दी हम लोगों को ब्रीडिंग देखने को मिल जाएगा। और यहाँ जो है कुछ सनकॉर्नियर्स, यहाँ 2 पैचलेस कॉकाटेल्स है और यहाँ एक अफ्रीकन ग्रे पैरट है। और फाइनली इन लोगों का टाइम हो गया है दिल्ली जाने के लिए, क्योंकि दिल्ली से एक मैडम जी आ रही है इन सबको ले जाने के लिए। और आज 11 जनवरी 2020 मतलब 2020 आज सुबह 7:44 पर मैडम जी का फ्लाइट कलकत्ता एयरपोर्ट में लैंड हो गया है। और मैडम जी अकेली आ रही है, इसलिए मैंने आमिर भाई को भेजे हैं उनको रिसीव करने के लिए। वो लोग अभी रास्ते में है और आमिर भाई ने हमको फ़ोन करके बताया कि मैडम जी के साथ बहुत सारा लगेजेस है। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि इतना सारा सामान, मतलब मैडम जी अकेली आ रही है लेकिन इतना सारा सामान, तो मैं जो गेस कर रहा हूँ कि बहुत सारा गिफ्ट्स हम लोगों के लिए आ रहा है, सरप्राइजिंग गिफ्ट्स। और गिफ्ट्स किसको पसंद नहीं आता है, सबको पसंद आता है। लेकिन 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 अगर कोई गिफ्ट नहीं आएगा तो वीडियो का ये जो पार्ट मैंने अभी जो बताया ये काट के डिलीट हो जाएगा। तो अभी थोड़ा इंतजार करेंगे और देखेंगे मैडम जी पहुंचने तक कि सच में मैंने जो गेस किया वो सही है कि नहीं। और ये जो 2 कॉकाटेल है, पैचलेस कॉकाटेल है, बुलबुल जब हुआ था तेज तांडव तूफान, उसी टाइम इन लोगों को मटकी के बाहर निकल के लेके आया था, हैंड फीडिंग कराया था। हैंड फीडिंग कराने का कोई इरादा नहीं था, सिर्फ मैडम जी का रिक्वेस्ट के लिए, मतलब उनको हैंड टेम पैचलेस कॉकाटेल चाहिए था, इसी के लिए इन लोगों को लेके आया और हैंड फीडिंग करा के अभी तो 3 महीने से भी ज़्यादा हो रहा है इन लोगों का एज। और ये जो अफ्रीकन ग्रे पैरट है एक फीमेल है, इसको मैंने डीएनए कराया और इसका एज अभी हो रहा है 6 से 7 महीना। इससे छोटा एज का चीक भी मेरे पास है, जैसे 3-3.5 महीने का। लेकिन मैडम जी इसको लेके जाएंगे दिल्ली। कलकत्ता का जो टेम्परेचर है अभी और दिल्ली का जो है बहुत डिफरेंट है, मतलब दिल्ली में टेम्परेचर बहुत ही कम है। तो जब छोटा चिक्स हम मैडम जी को देंगे या कोई दूसरा जगह कोई लेके जाएगा तो छोटा चिक्स का क्या होता है, इम्यूनिटी पावर, सहन शक्ति, वेदर को एडजस्ट करने का जो शक्ति वो थोड़ा कम होता है, इसलिए वहाँ जाके बीमार भी हो सकता है। लेकिन जब 6-7 महीना इसका एज हो गया, इसका सहन शक्ति, वेदर को एडजस्ट करने का शक्ति, इम्यूनिटी पावर बहुत ज़्यादा हो गया, तो ये वहाँ जाके आराम से एडजस्ट कर पाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। इसी के लिए मैंने सोचा कि मैडम जी को यही अफ्रीकन ग्रे पैरट देना सही रहेगा। और यहाँ जो 3 सनकॉर्नियर्स है, इनमें से 2 सनकॉर्नियर्स को मैडम जी लेके जाएंगे, लेकिन इन लोगों को तो अभी तक डीएनए नहीं कराया। लेकिन मेरा जो एक्सपीरियंस है उसका ऊपर गेस करके मैं एक मेल और एक फीमेल दे दूंगा। मैं जो गेस कर रहा हूँ ये मेल है, ये मतलब 99%, देखिए ऐसे 100% तो मैं कह नहीं सकता कि ये मेल है फीमेल है, फिर भी जो एक्सपीरियंस है मेरा 99% सही हो जाएगा। ये 100 मतलब 99% मेल है और ये दोनों फीमेल है, लेकिन इसमें थोड़ा डाउट है, लेकिन ये पक्का फीमेल है। तो ये मेल और ये फीमेल, इन दोनों को मैडम जी को देंगे और मतलब 99% ये हो जाएगा। तो ये 2 सनकॉर्नियर्स, ये 2 कॉकाटेल्स, पैचलेस कॉकाटेल्स और ये प्यारा सा फीमेल अफ्रीकन ग्रे पैरट, इन तीनों को मैडम जी लेके जाएंगे दिल्ली में। और मैंने जो गेस किया था कि बहुत सारा सामान आ रहा है, मतलब सरप्राइजिंग गिफ्ट हो भी सकता है, लेकिन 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 अगर गिफ्ट होगा तभी ये पार्ट, और आगे इससे पहले मैंने जो बताया वो पार्ट रहेगा, नहीं तो कट के डिलीट हो जाएगा। अभी थोड़ा इंतजार करेंगे और देखेंगे मेरा गेसिंग सही है कि नहीं। और तो स्पेशली आज रुद्रो भी आए हैं बार्ड फार्म देखने के लिए। चलो सबको हाय बोल दो, हाय हाय एवरीवन। अच्छा ठीक है, अभी बैठो मम्मी के पास। मैं अलीफ़ा अहमद हूँ, मैं न्यू दिल्ली से आई हूँ। मैं दीपांकर दा को कुछ लगभग 1 साल से फॉलो कर रही हूँ। मेरा वीडियोस देखती है हाँ, अब मैं आपका वीडियोस देखती भी हूँ और बहुत अच्छे से देखती हूँ, क्योंकि दीपांकर दा जैसे डॉग्स में होते हैं, कुछ बैकयार्ड ब्रीडर्स होते हैं, कुछ ब्रीडर्स होते हैं और कुछ होते हैं कि जिस पपी लाके जैसे सेल करते हैं। सेम मैंने ये देखा है, वैसे सबको नॉलेज नहीं है, यहाँ पे बर्ड सेलर्स तो बहुत है, बट जो खुद के पास से उसको ब्रीड करे, मतलब जो आप खुद इनके फार्म में जाके आप चूज़ कर सकते हो, आप इनके पेरेंट्स देख सकते हो, इनके साथ खेल सकते हो, फिर आप जब पूरे सेटिस्फाइड हो तो आप ले सकते हो। ऐसा फ़िलहाल अब तक लोग बोलते बहुत है, पर कोई आपको ये चीज़ अपने फार्म में लाकर दिखाकर कोई नहीं बेचेगा। आप पूछोगे उनको, वो जस्ट आपको पिक्चर्स भेजेंगे एंड बस उतना तक। तो ये मुझे दीपांकर दा का बहुत ही यूनिक लगता है कि वो जो कहते हैं
वही होता है। आज के टाइम पे दीपांकर दा इज़ लाइक अ वेरी प्योर सोल, जेम ऑफ अ पर्सन, मैं ये कहूँगी। बिकॉज मैं वैसे ज़्यादा ट्रैवल भी नहीं करती, कहीं जाती नहीं हूँ, पर दीपांकर दा के साथ एक रिलेशन, एक ऐसा एक ट्रस्ट बाउंड बन गया है, मतलब जिसने मुझे कंपेल कर दिया कि मैं दिल्ली से कोलकाता मतलब आऊँ, एंड आई वॉज रियली एक्साइटेड। एंड उन लोगों के लिए मैं कहना चाहती हूँ जो कमेंट में कहते हैं दीपांकर दा रिप्लाई नहीं करते, ट्रस्ट मी, वो बहुत बिजी होते हैं। जैसे मैंने, पर वही बात होती है ना, आप शिद्दत से ट्राई करो। जैसे मैंने 1 साल शिद्दत से ट्राई किया, आप भी कीजिए। दीपांकर दा बिल्कुल बिल्कुल आप लोगों की सुनेंगे, और ऐसा नहीं है वो सबकी पढ़ते, बट इट्स नॉट पॉसिबल, बट हाँ ही इज़ वर्किंग ऑन इट कि वो आप सबकी बताए। क्योंकि जब मैं इनसे बात करती थी, ही ऑल्सो फील्स कि वो आप सबको रिप्लाई नहीं कर सकते, ही ऑल्सो फील्स अ लिटिल सैड, बट ट्रस्ट मी ही फील्स फॉर यू, वो फील करते हैं। थैंक यू मैडम जी को थैंक यू सो मच कहना चाहूँगा, क्योंकि मैडम जी ने मेरी जगह में आके जो सच है वो बताया। मैं आप सभी का कमेंट्स पढ़ता हूँ, लेकिन सभी का रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं होता है, थोड़ा काम मैं बिज़ी रहता हूँ, इसलिए दीदी थैंक यू सो मच। और आपने बता दिया, और सारे व्यूअर्स के लिए मैं कहना चाहूँगा, आप सभी को भी मैं बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, और आप सभी का दिल में आप लोगों ने जगह दिया, प्यार करते हैं आप सभी, इसके लिए आप सभी को मेरा दिल से थैंक यू और धन्यवाद कहना चाहूँगा। तो बुरा मत सोचिएगा, मानिएगा, हमको मतलब जो जगह दिया है आप लोगों का दिल में वो बना के रखिएगा, ताकि क्या कहूँ, आप लोग हैं इसीलिए पैरोट दीपंकर है, आप लोग नहीं है तो मैं कुछ नहीं हूँ। और दीपांकर दा, मैं आपके लिए और बोधी वगैरह के लिए लाई तो कुछ। मतलब मेरा गेस सही निकला। मैडम जी जो पर दीपांकर दा, मैडम जी ने, अब आप मुझे घर के नाम से मेरे बुलाइए, आप मेरे दादा है, आप मुझे निदा बुलाइए। अच्छा अच्छा, ठीक है। तो निदा, मतलब मेरा जो गेसिंग था, निदा ने सच में तो आप देखिए आप कहाँ से शुरू करना चाहते हैं, ये भी आपका है, ये भी आपका है। क्या दोनों हवाले? हाँ, दोनों मेरे लिए आपके लिए और सबके लिए। सरप्राइज। मतलब आज तो बहुत खुशी का दिन है, क्योंकि 2 बैग, एक नहीं, और इतना बड़ा बैग, और ये भी बहुत बड़ा, मतलब सारे गिफ्ट्स मेरे लिए। तो मैं देखना पसंद करूंगा, और सारे व्यूअर्स के साथ भी मतलब शेयर करना चाहूंगा। इट्स ऑल योर्स, इट्स ऑल योर्स, आप शुरू कर दीजिए, प्लीज बोलिए। मतलब ये भी मौका मिला कि सरप्राइजिंग गिफ्ट मैं अपनी हाथों से खोलूं, तो कहाँ से ट्राई करूं? आपकी मर्जी। तो यहाँ से शुरू करते हैं। तो पहले इस साइड में बैठ जाता हूँ। वाह, सरप्राइज गिफ्ट ओपन होने वाला है। ये क्या है निदा? चॉकलेट्स बच्चों के लिए। बच्चों के लिए चॉकलेट्स, और ये वाला भी चॉकलेट्स, और उसके बाद ये टॉयज। एक बार दिखाना पसंद करूंगा सारे व्यूअर्स को। हाँ, ये मैग्नेटिक है, वाह, इसके सारे। देखो रोतिन, पसंद आया तुमको? बहुत ठीक है। ये आपके पापा के लिए। वाह, बहुत अच्छा, बहुत खूबसूरत। एंड इट सेज काकू एंड काकी माँ, वी आर प्राउड ऑफ दीपांकर दा। थैंक यू सो मच। एक्चुअली मैं बताना पसंद करूंगा, मेरा मम्मी जी है और मेरा पापा जी है। बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि मैं भी मेरा पापा मम्मी को बहुत प्यार करता हूँ, मानता हूँ इन लोगों को। पापा मम्मी को भी दिखाएंगे, वो लोग भी बहुत खुश हो जाएंगे, और मैं भी सच में दिल से बहुत ज़्यादा खुश हूँ। थैंक यू निदा। गणेश जी से अच्छा तो कुछ नहीं हो सकता था। तो दिस गणेश जी गोज हियर, एंड ये सारे बहुत अच्छा स्मेल है। स्टिक्स, ये इंसेंस धूप है। अच्छा, ये ऐसा रहेगा, और इससे ऐसे ऐसे वहाँ पे। ये जो बैग था यहाँ हम लोग नहीं, अभी तक शायद कुछ है यहाँ भी एक है। अच्छा, कितना दिन वक्त लगाया ये सारे परचेज करने के लिए, खरीदने के लिए? कुछ एटलीस्ट 1 महीने। मतलब लाइफ में फर्स्ट टाइम इतना सारा गिफ्ट एक ही साथ हमको मिल रहा है। खुश हो तुम? इससे तुम सबको बांटना, नंबर्स बोलना, और जो जीतेगा उसको एक किस मिलेगा एज अ अवार्ड। थैंक यू। आइडिया मेरा था, क्रेडिट अच्छा। तो मैं इसके लिए मैं भी लूंगी। अच्छा। बट ये मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड संजीव ठाकुर ने बहुत दिल से ये आपके लिए बनाया है। संजीव ठाकुर दादा या सर को मैं थैंक्स कहना चाहूँगा हार्टीली, देखने से पहले और देखने के बाद हमको पता चलेगा कि आपने मेरे लिए क्या भेजे है। ये आपके मकाओ के लिए, बिकॉज दीपांकर दा का जब मैंने सुना मकाओ के लिए, तो मुझे लगा एक ट्रिब्यूट दीपांकर दा के फेवरेट मकाओ के लिए। मैं मतलब ये देखने के बाद और मतलब क्या कहूँ, ये समझ में नहीं आ रहा है। संजीव जी, मैं आपको एकदम दिल से थैंक यू, धन्यवाद करता हूँ। आपका ये गिफ्ट तोहफा हमको तो बहुत ज़्यादा पसंद आया, मैं बयां नहीं कर सकता हूँ कि कितना ज़्यादा पसंद आ रहा है। सारे व्यूअर्स के पास मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी कमेंट्स करके बताइएगा कि ये जो पेंटिंग है ये आप लोगों को कैसे लग रहा है। वॉल स्टिकर है दीपांकर दा। यहाँ क्या है, एक बार खोल लेता हूँ।
ये दीपांकर दा के लिए प्लानर, बिकॉज वो इतने बिजी रहते हैं। आज से मतलब ये मैं यूज़ करना मतलब लिखना स्टार्ट कर दूंगा। जल्दी जल्दी हमको खोलना पड़ेगा सारी चीज़। पसंद आया? हाँ, वो भी बोल रहा है कि हाँ उसको बहुत ज़्यादा पसंद आया। और सभी का कमेंट्स का इंतजार रहा कि कैसे लग रहा है। बहुत ध्यान से मैंने उनके लिए लिया है। शीशे में एक बार देख लेता हूँ। हाँ हाँ, बहुत दिन हो गया है, ये बिल्कुल ख़राब हो गया है। आज ही से मैं इसको यूज करना शुरू करूँगा। ऑफिस से एक कैलेंडर लेके आए। और दीदी आप कहाँ काम करती है? अमेरिकन एक्सप्रेस गुड़गांव कैंपस में काम करती हूँ। तो अमेरिकन एक्सप्रेस, वहाँ का ही एक कैलेंडर दीदी मेरे लिए मैं रखूंगी। अच्छा अच्छा, ये मतलब चंद्रा का हो गया। स्पेशल एक पेन है और उसके साथ ये भी है। और मैं सच में थक गया हूँ, इतना सारा सामान, एक बैग नहीं दो बैग भर के अभी भी है। ये मेरी प्यारी राजश्री के लिए एक डिओड्रेंट। इतना सारा गिफ्ट, हर एक इंसान उसका परिवार को बहुत चाहते हैं, हर एक इंसान, मैं भी चाहता हूँ। और आपने सिर्फ मेरे लिए नहीं, मेरा पूरा परिवार के बारे में सोचा और सबके लिए कुछ ना कुछ लेके आया। एक्चुअली मैं खुशी से कुछ बोल नहीं पा रहा हूँ, मेरे कुछ है नहीं और बोलने का। आप लोगों को जो सोचना है, जो कमेंट्स करना है, प्लीज़ कमेंट्स करके बता दीजिएगा। थैंक यू सो मच। तो नीरा को पूरा फार्म, मेरा बर्ड फार्म विजिट कराया। मेरा एक्सपीरियंस तो ब्रिलियंट रहा। मतलब ऐसा एक्सपीरियंस और मतलब आपको कहीं नहीं मिल सकता, नॉट इवन इन जू। ये फॉरेन कंट्रीज़ में ऐसा हमने देखा है कि एवियरी है वगैरह, बट इंडिया का बोलते हैं ना, मेड इन इंडिया, अपना इंडिया, उसके अंदर ये एक अलग ही मतलब एक एक्सपीरियंस है। और मैं चाहती हूँ कि बर्ड लवर, नॉट बर्ड लवर, आप लोग आइए, देखिए, इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, ट्रस्ट मी। मेरा इतना सिवियर हेडेक था, यहाँ आके इतना रिफ्रेशमेंट लग रहा है, मतलब कि इट्स आउट ऑफ द वर्ल्ड। और तो नीरा को आज ही वापस जाना है दिल्ली। आई थी एयर में, फ्लाइट में, लेकिन जाना पड़ेगा बाई ट्रेन, क्योंकि एक अफ्रीकन ग्रे, 2 सनकॉर्नियर एंड 2 पैचलेस कॉकाटेल। तो वो ट्रेन में फर्स्ट क्लास एसी में ही अलाउड है, क्योंकि बाई एयर भी आप लेके जा सकते हैं, लेकिन वहाँ चार्जेस बहुत ज़्यादा होता है। बाई ट्रेन में आप आसानी से लेके जा सकती है। तो इसी के लिए निदा ने दुरंतो एक्सप्रेस में एसी फर्स्ट क्लास में टिकट करा लिया है। उसी ट्रेन में ट्रैवल केज को लेके आराम से दिल्ली तक निदा पहुंच सकती है। एसी फर्स्ट क्लास में, किसी भी ट्रेन में एसी फर्स्ट क्लास में आप अपना बर्ड्स या पेट्स को लेके ट्रैवल कर सकते हैं, वो अलाउड है। उसके लिए टिकट कराना पड़ता है, शायद वो 20-25 या ज़्यादा से ज़्यादा 100 रुपये का टिकट होगा। वही टिकट को लेके आप कंफर्टेबली, और वो कॉकाटू बहुत चिल्ला रहा है, ठीक है, हाँ, उसका अभी खेलने का टाइम हुआ है, छोड़ो। तो आप आराम से वहाँ, ये लोग भी बहुत नॉइस कर रहे हैं, तो आप आराम से ट्रैवल कर सकते हैं बाई ट्रेन। इधर अभी चलिए, आपका जो ट्रैवल केज तैयार करना है, सारे बर्ड्स को वहाँ रखना है सही से। और तो अभी सारे बर्ड्स को ट्रैवल केज में देने का वक्त हो गया है। और नीरा, सबसे पहले बताओ, ये जो बर्ड तुमको कैसे लग रहा है, पसंद आया कि नहीं? ये बर्ड मैं आपको बता नहीं सकती, इतना ज़्यादा। द बर्ड इज हैंड टेम, क्लेanliness, द हाइजीन, इट्स लाइक at par, trust me. And I'm talking in English because he also has viewers who has requested him that we can add a little subtitle and we can speak a little in English. So I would request you, all the Dipankar the viewers, fans, family, as he loves to call you family, I would love to say, please come and visit. The birds, the hygiene, and if he's promising you something, he is delivering it. And trust me, there's a good news. I was just discussing it with Dipankar Da. He will be coming up with a website of his own, where he will be displaying all the accessories, all the birds available. And he was also planning to go ahead and he will be starting a WhatsApp group as well. So no need. The problem that we all were facing, how to connect with Dipankar Da or Ujjwal Da, there will be a group. Right. Everybody will be added. All his Ujjwal, fans, please, all the members would be added. And any query, you can directly reach out to Dipankar Da. Any kind of health issues with your birds, your requirement for accessories or your requirement for birds, that would be fulfilled. Right, Dipankar Da? Right, sure.
मैं भी ये इसके बारे में सोच रहा था कि अभी तो मैं थोड़ा बहुत जिसका जो डिमांड हो रहा है बर्ड्स का, सारे टेम बर्ड मैं देने के लिए सोचा फाइनली। और उज्ज्वला का नंबर तो सभी के पास शायद है, फिर भी एक बार आप रिपीट कीजिए दादा। मेरा नंबर 8910342482। हाँ, अगर आपको कोई भी बर्ड्स का कुछ भी रिक्वायरमेंट रहे, टेम बर्ड्स या ऐसे ब्रीडिंग पर्पस के लिए, तो इस नंबर पे जरूर कांटेक्ट कीजिए, आपको वही आपका मनपसंद बर्ड्स आपको मिल जाएगा। और दीदी ने जैसे कहा, मतलब निदा ने जैसे कहा कि हाँ, हम लोग का ग्रुप भी बहुत ही जल्दी बनेगा और वहाँ सपोर्ट भी आप लोगों को सब मिल के पैरोट दीपंकर फैमिली का जितना सारा मेंबर सारे होगा हम वहाँ, उस band में। हाँ, एक साथ जुड़ेंगे और सबका सपोर्ट सब करेंगे। और जो है कोकाटेल्स और सनकॉनियर्स टेम बनाया हैंड फीडिंग करा के निदा के लिए स्पेशली। और निदा, ये दोनों बर्ड भी कैसे लगा बताओ? ये दोनों बर्ड तो लाइक, ये जिस दिन आपने दिखाया था बुलबुल में ये हैच हुआ था, उसी दिन मुझे लग गया था यही मेरा होने वाला है, बिकॉज ये सर्वाइवर है। और उसके साथ 2 सनकॉनियर भी हमको देना है, मेल फीमेल चूज करना है। मैंने जैसे बताया था अभी तक डीएनए नहीं कराया, ये तो 100% मेल ही होगा। और ये है मेल, एक ही साथ दिल्ली तक चला जाएगा। और ये जो ट्रैवल केज, यहाँ तो हम लोग दाना डाल देंगे। और ये जो बटल हम लोगों ने सेट किया, यहाँ पानी भी डाल देंगे। और मैडम जी आपको एक काम करना है, सुबह ट्रेन में जो हल्का गुनगुना गर्म पानी आपको देते हैं पीने के लिए, यहाँ तो पहले से पानी रहेगा, सुबह क्या कीजिएगा थोड़ा सा हल्का गुनगुना गर्म पानी इसके साथ मिक्स कर दीजिएगा। तो मतलब ठंड तो बहुत ज़्यादा है। और ये दोनों का अंदर ये फीमेल होगा 90%। पहले भी बताया 100% तो मैं कह नहीं सकता, लेकिन 99% मैं कह सकता हूँ कि हाँ ये फीमेल है। कितना वक्त लगता है? वही 17 17-18 घंटा। तो 18 घंटा तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फिर भी यहाँ पानी रहेगा और यहाँ तो सीड्स हम लोग डाल देंगे। हाँ। actually treats them like his baby, trust me. And because I have felt that I was really inquisitive, I had lot of questions. I had asked Dipankar and he has really guided me well. So I thought we should actually, and he is also planning to impart his knowledge, his experiences with all of you. So we are definitely coming up with something. I will say we, because he treats us like his family. You all are welcome to my farm, कभी भी आप आ सकते हैं। सारे व्यूअर्स को कहना चाहूँगा कि देखिए बर्ड्स एक लाइफ है, आप जब लेके जा रहे हैं इसका लाइबिलिटीज, इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी आप ही का है। ये भी ध्यान में रखना है, क्योंकि बर्ड्स देखिए लाइफ, सुबह हम लोग अगर कुछ उल्टा पुल्टा खा लिया तो शाम को हम लोग का पेट खराब हो सकता है। ऐसे ही बर्ड्स एक लाइफ है। अभी तक तो ये लोग सही सलामत है और आप खुद भी देख रही है कि हाँ ये एकदम फिट है एंड फाइन है, लेकिन लाइव है, ये हम लोग को ध्यान याद रखना है। ये हमें समझना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग सोचते हैं कि इनसे लिया तो अब कुछ भी होगा, ये ऐसा क्यों होगा, ऐसा क्यों, आपको समझना पड़ेगा। हाँ, समझना अब आप लेकर गए, उन्होंने आपको हेल्दी दिया है, कुछ भी हो सकता है। वेदर, इसके लिए आप इनको रिस्पॉन्सिबल कभी ब्लेम मत कीजिएगा। हाँ, बिल्कुल नहीं, वो किसी को भी नहीं, बेस्ट। और जो रियल बर्ड लवर्स होंगे, सिर्फ फैन ही नहीं, वो जरूर समझेंगे कि इस बात को तो समझेंगे। जैसे आप अपने घर में एक बेबी रखते हैं, कोई माँ बाप नहीं चाहता या कोई भी ये नहीं चाहता कि उसको कुछ हो, पर खराब होने से आप ब्लेम नहीं करके उसको सही कैसे करें, ये देखिए। हाँ, लेकिन अगर कोई प्रॉब्लम हुआ तो उसका पूरा कैसे केयर कर सकते हैं, हम लोगों का जो एक्सपीरियंस है वो हम लोग जरूर शेयर करेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे। और तो फाइनली निदा, और एक बार बता दो कि सारे बर्ड्स आपको कितना पसंद आया? पसंद तो आया? जो पाला इतने दिन तक मेरे लिए, इसका कोई कंपैरिजन ही नहीं हो सकता है। और वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स हैं उन लोगों में शेयर भी कर दीजिएगा। और आप मेरे चैनल में नए हैं तो उज्ज्वला क्या करना चाहिए? चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद उसका बगल में देखिएगा एक बेल आइकन भी अपेयर हो जाएगा, वहाँ भी दबा दीजिएगा, ताकि नेक्स्ट टाइम जब यूट्यूब में मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन भी डायरेक्टली आपका मोबाइल या कंप्यूटर तक पहुँच जाएगा। तो आज का वीडियो यहीं खत्म होता है, फिर मिलेंगे किसी नया वीडियो नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।